नमस्कार दर्शक बंधु मो भूषण आपण स्वागत आपण देखुं आपण प्रिय ओडिया यूट्यूब चैनल हसी हसैवा। सो दर्शक बंधु ये वीडियो में आलोचना करूँ सर्दी काश एंड ज्वर विषय में। जदि आपण मैंने सर्दी काश ज्वर में आक्रांत था जदि चाहते भविष्य में आपको सर्दी काश ज्वर एमती न हो तो से सब विषय जानापी वीडियो केवल लास्ट जाए देखो। वीडियो केवल लास्ट जाए देखले आप निश्चित रोगमुक्त हो पार जदि आप आक्रांत था जदि चाहते भविष्य में सब न हो। सो दर्शक बंधु ए मात्र 3 टिप्स कहि जोटा कि आप रोषे घर आप बाड़ी बगीचार संग्रह कर आप निश्चित रोगमुक्त हो पारे। ए किसी भी सन्देह ना आपण मैंने शुणिले आश्चर्य हे जे ए सब तो आम जाचु कहीं सब करूँ आती बेले आश्चर्य हो जो आप सब करेंगे आ रोगमुक्त हो। सो दर्शक बंधु जदि आपको थंडा सर्दी काश ज्वर ए सब होता है ये सब जो आप जाती डॉक्टर पाखर ट्रिटमेंट होती आपने आश्चर्य हे गुड़ाए पैसा आप खर्च हुए आउ जो एलोपैथी मेडिसिन आप खाती आपको रखी जो आम थंडा जो या काश जो मेडिसिन सब यूज हुए जोटा कि आम एंटीबायोटिक्स एनाल्जेसिक सब हुए जोटा कि से सब खाइला फल कौन हुए ना आपणकर जो लिवर किडनी एमती विभिन्न पार्ट सब यार साइड इफेक्ट पड़ी था। जदि आपंकर ये सब विश्वास होनी तो आप नेट जाकि सर्च करूँ या तो से मेडिसिन बहुत सारे मेडिसिन उपर भी लिखाई था आप जानीपारे। तो दर्शक बंधु मुझे रखी जो थंडा काश सर्दी जहाँ भी ये सब आपने जदि आक्रांत था या जदि इन फ्यूचर आप केमी आक्रांत न हूँ या जदि फ्यूचर आक्रांत हेले से सब केमती रोगमुक्त हो पारे सी भी घरोई चिकित्सा कौन साइड इफेक्ट नहीं कौन पैसा खर्च नहीं पूरा कॉस्ट फ्री। तो ए सब को आप स्टार्टिंग रू कर दियंती तो मुझे ग्यारंटी देवी 3 रू 7 दिन यानी 7 डेज भितर आप क्लीयर हो जब प्रथम रू स्टार्टिंग करती मे भी 3 दिन भितर आप थंडा काश ज्वर जिते जोर से होना कहीं आप ठीक हो। तो दर्शक बंधु मुझे रखी यार जो ट्रिटमेंट बहुत सिंपल बहुत सहज। तो आप वीडियो को लास्ट जाए देखूँ वीडियो में आपको सब टिप्स कहि से सब फॉलो करी आप निश्चिंत 100% रोगमुक्त हो पारे। सो दर्शक बंधु आम आरंभ करूँ यार ट्रिटमेंट विषय। सो दर्शक बंधु टिप्स नंबर 1 रे आप कौन करेंगे ना रोषे घर जातु अदा आणतु अदा आणला छेचिक रस बाहर करूँ तापर आप बगीचा को जातु बगीचार तुलसी पत्र आणु तुलसी पत्र भी छेचिक रस बाहर करूँ ये दुटा को गरम करूँ गरम कलापर से महू मिसी या गोटे चामच हवा दरकार मैंने अदा रस तुलसी पत्र रस महू 3टा मिसला जमी गोटे चामच हम खाइबार मात्रा हूँ सकाळ खाइबा पूर्व द्विपर खाइबा पूर्व राति खाइबा पूर्व माने कंटिन्यू दिन को 3 थर। तो ये कंटिन्यू आप 3 दिन करूँ जब स्टार्टिंग रू 3 दिन भीतर आप क्लीयर हो जदि आप स्टार्टिंग रू होनी जदि आप 2-4 दिन है कर 7 डेज तक कंटिन्यू करूँ। मन रखु जो महू देवे महू गरम करेंगे केवल गरम हम तुलसी पत्र रस एंड अदा रस ये दुटा गरम कलापर माने बेसी नुह हल्का गरम करेंगे गरम कलापर से जाइए महू मिसाइबे टोटाल मिसिक जमी गोटे चामच हम गोटे चामच दिन को 3 थर खाइबा पूर्व। ये थिला टिप्स नंबर 1। टिप्स नंबर 2 सो दर्शक बंधु टिप्स नंबर 2 ऑप्शनल जदि आप क्षीर पीऊ था तो यह करेंगे जदि क्षीर पीऊ ना करवा दरकार ना जदि आप क्षीर पीऊ था तो जो सन्धार आप क्षीर पीबे ए हलदी गुंड मिसेबे हलदी गुंडर जो मात्रा है गोटे चामच को 4 भाग करेंगे 4 भाग गोटे भाग से क्षीर में मिसेबे बढ़िया से मेल्ट कर आप क्षीर को पीऊँ ये डेली सन्धार करूँ 7 डेज। जदि आप क्षीर पीऊना तो किसी आवश्यकता नहीं सब कर। टिप्स नंबर 3 रे कौन करेंगे ना आपंक घरे जो देसी गाई घी अच्छी जदि न अच्छी कौट भी अरेंज करूँ जिते पुराना गाई घी है से बढ़िया से गाई घी को नियंतु हल्का गरम करूँ अल्प उषम करूँ उषम कलापर शुईला बेले आप 2 नाक गोटे गोटे बुंदा पकातु देखो जिते बेले आप उषम करेंगे एमती उषम करेंगे जमी आप सही पारे आप नाकर पड़े आप सही पारे से मात्रा आप उषम करूँ उषम कलापर 2 नाक गोटे गोटे बुंदा कर पकातु ये भी 7 डेज करूँ। ये जब आप करते जो 3टा टिप्स कली 1 2 3 ये 3टा टिप्स कलापर आपको जिते जोर से थंडा काश ज्वर जिते जोर होना कहीं आपको 100% क्लीयर हो। जदि आप फास्ट रू जदि सपोज आपंकर आज थंडा है जब आज कर दिए 3 दिन भीतर क्लीयर हो। जदि आप 2-3 दिन 4 दिन पर करवा आरंभ कर 7 डेज कंटिन्यू करूँ आप 7 डेज 15 डेज भी कंटिन्यू करेंगे रिलैक्स है भी करेंगे किसी ना आपको थंडा काश ज्वर भल है भी आप खाईपारे किसी भी साइड इफेक्ट ना तो आपको पी पारे। तो आप जिते देखले आप थंडा काश ज्वर सब ठीक होगा तो आप पीवा दरकार ना चाहिए पी पारे किसी असुविधा ना यार किसी माने एमती साइड इफेक्ट भी नहीं। सो दर्शक बंधु ये थिला टोटल हूँ थंडा काश ज्वर पूरा संपूर्ण घरोई टिप्स मुझे आपको रिक्वेस्ट करी आप एलोपैथी होमियोपैथी आयुर्वेदिक मेडिसिन दूरे रुहतु आप प्रथम जेकोसी आपंकर प्रोब्लेम होना कहीं तो आप मो चैनल में जाकि सर्च करेंगे विभिन्न प्रकार ए भिडियो रही जो उपचार कर ठीक हो पारे। आप प्रथम चेष्टा करूँ घरोई किसी ट्रिटमेंट कर जेकोसी आपको प्रोब्लेम होती तो आप घरोई किसी ट्रिटमेंट करने चेष्टा करूँ सडनली आप जातुनि एलोपैथी मेडिसिन होमियोपैथी आयुर्वेदिक खायापाई कहीं सब जिते भी सब मेडिसिन अच्छी केमिकल प्रिपेरेसन आउ सब आपको लुटि
लुटिया बस मैंने आप जातु आपंकर जब थंडा काश होती आपको 500-600 टका मेडिसिन लिखिए से आप पुणी साइड इफेक्ट। तो दर्शक बंधु ए पैसा भी वेस्ट हम आपंकर टाइम भी वेस्ट हम आप शरीर भी क्षयक्षति हम मैंने शरीर क्षयक्षति मीन्स मैंने आप देह भी खराब हो कहीं यार साइड इफेक्ट अच्छी आपने जानीपे। सो दर्शक बंधु ये वीडियो जब भल लगे तो आप लाइक करेंगे जब भल न लगे डिसलाइक करेंगे और जब चाहता एमती क्या हेल्प करने थंडा काश ज्वर एमती क्या हेल्प करने वीडियो को बहुत मात्रा में शेयर करूँ। शेयर कर ऑप्शन अच्छी आप व्हाट्सएप फेसबुक ट्विटर जेकोसी सोशल नेटवर्क थ्रू आप शेयर करेंगे। सो दर्शक बंधु जब एमती मो चैनल वीडियो देखा चाहते चैनल को सब्सक्राइब करनी पाखे बेल आइकन प्रेस कर बेल आइकन को प्रेस कले यह बेनिफिट हम नेक्स्ट वीडियो मुझे अपलोड करी कौन से एमती नुआ वीडियो अपलोड करी प्रथम आप ऑटोमेटिक देखिपारे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। सो ये वीडियो एतिकी नमस्कार जय हिंद।